हाँ तो भाई आ गए आप लोग। तो भाई आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि आज मैं आपको देने वाला हूँ 50+ साउंड इफेक्ट्स का पैक। हाँ तो भाई अब आपको कहीं से भी साउंड इफेक्ट्स को ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि मेरे पास है 50 से भी ज्यादा साउंड इफेक्ट्स वाली गूगल ड्राइव। तो भाई इस पैक में आपको कुछ इस प्रकार से साउंड इफेक्ट्स मिलेंगे। हाँ तो भाई ऐसे ही बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स की मदद से आपकी वीडियो एडिटिंग स्किल बहुत ही ज़्यादा बेहतर होगी। हाँ तो भाई रुके क्यों हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप साउंड इफेक्ट्स वाली गूगल ड्राइव को डाउनलोड कर लेना। तो भाई अगर आपको वीडियो पसंद आ गया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।